Welcome to all of you on V+U Academy. My name is Ashgar, and today we are going to see the previous year questions that is being asked from the ARCS and the Gabler. From ARCS and Gabler, around one question is being asked in the previous year IAS examination. It's a 2 marks concept, but it is a very easy concept. आग से आपको क्वेश्चन जनरली 3 हिंज आग से और 2 हिंज आग से आपको मिलते हैं. हम देखेंगे व्हाट आर दोज क्वेश्चंस. आग वैसे क्या है? इफ यू सिंपली टॉक आग, दीज आर दी कर्व्ड बीम्स, दीज आर दी कर्व्ड बीम्स, बिकॉज जो आर्क्स है जनरली आपके कॉम्प्रेशन मेंबर्स होते हैं. इफ यू सी द वेरियस कंपोनेंट्स ऑफ आर्क, if this is your arc, say this is your abutment. Now in this you have these different blocks which are being joined together to give you this arc. These blocks are called as voussoirs, voussoirs, and this point is called intrados and our outer point is called extrados. While this is our spring line, this point is called spring line. While this point at which crown is sitting is called crown, or the block, this block is called as keystone. तो ये कुछ points हैं arcs के जो arc हमें देखने को मिलती है. अब बात करें, हमारे पास दो तरह की arc होती है. If we talk, we have two types of arc. That is 2 hinge arc and the 3 hinge arc. Second one is 3 hinge arc. Now the shape of this arc can be either be, shape will be either be parabolic, parabolic or semicircular, parabolic and semicircular, semicircular. So question that is being asked from this part is, you may have given a parabolic shape profile and a point load is acting over this profile. You have to tell the horizontal reaction, that is this reaction. You have to tell this horizontal reaction and the actual reaction, vertical reaction on the arc. एक ही क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे. हम डील करेंगे सभी क्वेश्चंस को वन बाय वन. स्टार्ट करते हैं पहले 3 हिंज आर्क से. 3 हिंज आर्क से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उससे शुरू करते हैं. सो फ्रॉम 3 हिंज आर्क, 3 हिंज आर्क, वी हैव से टू टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स. दैट इज इफ वी हैव पैराबोलिक प्रोफाइल and if we have circular profile, semicircular or circular profile. If in this parabolic profile, if we considering a parabolic profile and if this is our 3-inch arc, 2 hinges at the ends and the 1 hinges at the crown. If this is our 3-inch arc, now if there is a loading like this, assuming like we assume a UDL over the whole beam, UDL over the whole beam having length, this length is L and this height is H, this height is H. You have to tell the, you have to find the value of this vertical reaction and this horizontal reaction. This is the question that is being asked. Now this is very simple question here. In actual exam you will find loading something like this. If this is your loading, half span is loaded, and if this is your loading, if the height of the arc is being loaded like this. So these are the questions that is being asked in the actual exam, but you have to kept some results in your mind. Kuch results aapko directly yaad rakhne hain. Jaise is case mein yadi ye loading na ho hamare paas aur ye bhi na ho, तो हॉरिजॉन्टल रिएक्शन जो आएगी आपकी, इट इज इक्वल टू डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई 8H, डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई 8H. सिमिलरली
वर्टिकल रिएक्शन जो आएगी डब्ल्यू एल बाई टू, डब्ल्यू एल बाई टू जो आपकी वर्टिकल रिएक्शन है वो आप इसको एज ए बीम की तरह ट्रीट करके निकाल सकते हो। कैसे? जैसे ये आपकी, ऐसे इसको बीम की तरह कंसीडर करके आप निकाल सकते हो, ये डब्ल्यू डॉट एक्ट कर रहा है ओवर दी एल लेंथ, तो ये रिएक्शन कितनी आएगी डब्ल्यू एल बाई टू। यदि अब यहाँ पर इसकी जगह पॉइंट लोड होता, कंसिडरिंग यहाँ कोई पॉइंट लोड होता से डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू, तो वहां से भी आपकी रिएक्शन डायरेक्टली आप कैलकुलेट करके निकाल सकते हो। इफ दिस इज अवर एक्स लेंथ एंड दिस इज अवर एल लेंथ देन इट विल बी डब्ल्यू एक्स वाई एल। सिमिलरली हेयर इफ दिस इज वाई लेंथ देन दिस विल बी डब्ल्यू टू वाई वाई एल, तो आप डायरेक्टली निकाल सकते हो कंसिडरिंग इट एज अ बीम। तो ये कुछ क्वेश्चन है, जो पहला क्वेश्चन है जो डायरेक्टली आपको याद रखना है। अब इसी में यदि कभी होता है कि आपको रिएक्शंस एक्चुअली उस पॉइंट की जगह आपको कहीं बीच में निकालनी होती है, मतलब कि आपको मूवमेंट पूछ लिया जाए, जैसे जैसे इस पॉइंट पे मूवमेंट पूछ लिया जाए आपको, तो मूवमेंट निकालने के लिए आपको आर की भी वैल्यू पता होनी चाहिए और एच की भी, और आपको ये डिस्टेंस पता होना चाहिए क्योंकि आप मूवमेंट निकालना चाह रहे हो। तो वाई का जो फॉर्मूला होता है पैराबोलिक शेप के लिए वो ये होता है वाई इक्वल्स टू फोर ई एक्स एल माइनस एक्स डिवाइड बाई एल स्क्वेयर, जहां पर आपका एक्स डिस्टेंस ये होगा और एल माइनस एक्स डिस्टेंस ये होगा। तो आप यहां से डायरेक्टली ई क्या आपका इस केस में एच है, ई है आपका एच, सो आप डायरेक्टली वाई निकाल सकते हैं और फिर एट एनी लोकेशन आप बेंडिंग मूवमेंट निकाल सकते हैं। पर्टिकुलरली इस केस में व्हेन द थ्री हिंज आर हैविंग अ पैराबोलिक शेप सब्जेक्टेड टू यू डी एल, उस केस में आपको जो शेयर की वैल्यू मिलती है, शेयर की वैल्यू मिलती है एट एनी वेयर इन द बीम, कहीं भी क्रॉस सेक्शन पे, तो वो जीरो मिलती है। सिमिलरली मूवमेंट की भी वैल्यू जीरो मिलती है, मूवमेंट की भी वैल्यू जीरो मिलती है इन द होल बीम। कंडीशन क्या है? कंडीशन इसके लिए फर्स्ट वी हैव पैराबोलिक शेप, पैराबोलिक शेप प्रोफाइल सब्जेक्टेड टू यू डी एल, दीज आर दी टू मेन कंडीशन। एक तो आपके पास पैराबोलिक शेप हो और यूडीएल को एक्ट कर रही हो थ्रू आउट द स्पैन, उस केस में आपको शेयर और बेंडिंग मूवमेंट जीरो मिलेगी। तो ये था हमारा फर्स्ट केस। बात करते हैं दूसरे केस की। दूसरे केस की यू हैव गिवन दिस थ्री हिंज आर्क अगेन, नाउ अ पॉइंट लोड इजेक्टिंग, अ पॉइंट लोड इजेक्टिंग से डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू हेयर, W2 here having distance between these loads equals to d. If this length is L and if this distance is h. अब आपको एक सिंपल क्वेश्चन जो पूछा जाता है, ये तो आपका पॉइंट लोड से है, एक जो सिंपल क्वेश्चन और है उसमें क्या कहते हैं कि इफ यू हैव आर्क लोडेड अलोंग द लेंथ ऑफ द आर्क, इफ द लेट्स एज्यूम इफ देर इज अ यू डी एल ओवर दिस होल आर्क, आपके आर्क के ऊपर यू डी एल लगा हुआ है, तो जो शेप ये एक्वायर करेगा ड्यू टू सेल्फ लोड, ड्यू टू दिस लोड, दिस शेप इज नोन एज पैराबोलिक, द शेप डेट इज एक्वायर्ड बाई ड्यू टू इट्स यू डी एल इज पैराबोलिक, एंड एल्स यदि आपका लोड इसकी कर्व के अलोंग अप्लाइड है लाइक दिस, if load is acting something like this, then the shape acquired by this curve is called catenary shape, called as catenary shape. This is due to load acting along the curved arc. So, एक ये क्वेश्चन भी है जो डायरेक्टली पूछा गया है, ये क्या है कि यदि आप इसको ऐसे समझो, केबल है आपके पास, आर्क के जो है केबल है, केबल के अंदर यदि सेल्फ लोड के कारण उसका यदि केबल के अलोंग जो सेल्फ वेट है उसका, जो उसके कारण वो जो शेप एक्वायर करेगा उसको बोलते हैं कैटनरी शेप, और जो शेप यदि लोडिंग हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन के अलोंग लगेगी तो उसको बोलते हैं हम अपनी पैराबोलिक शेप। तो ये भी क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में। अब अपने मेन क्वेश्चन पे आते हैं, जो दूसरे क्वेश्चन है वो उस पर आते हैं। इफ दिस इज एल लेंथ, इफ दिस इज एल लेंथ एंड दिस हाइट इज एच, this height is h and this load is acting. Now they will ask you to find the maximum horizontal reaction r and the vertical reaction if this is rv.
और दिस इज एच से, इज द फाइंड द मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रिएक्शन। तो यदि आप इसको सोल्व करोगे तो आपको करना क्या है, इस लोड को जो आपका मैक्सिमम लोड है उसको आप हिंज पर इंसर्ट करोगे। हिंज पे इंसर्ट करने से आपको मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रिएक्शन मिलेगी। ये आपको यदि चेक करना है तो आप इन्फ्लुएंस लाइन डायग्राम बनाइए फॉर एच, ड्रॉ द इन्फ्लुएंस लाइन डायग्राम फॉर हॉरिजॉन्टल रिएक्शन, तो आपको पता चलेगा वो कुछ ऐसी आएगी, उसकी शेप कुछ ऐसी आएगी। इसका मतलब क्या हुआ, जब आप यूनिट लोड इस आर्क के ऊपर को, यूनिट लोड को आप इस आर्क के ऊपर घुमाएंगे, आगे पीछे घुमाएंगे, तो आपको हॉरिजॉन्टल रिएक्शन जो मिलेगी एट एनी पॉइंट कुछ ये मिलेंगे। इफ द लोड इज एक्टिंग एट दिस पॉइंट देन यू विल गेट अ मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रिएक्शन। इफ लोड इज एक्टिंग एट दिस पॉइंट यू विल गेट अ दिस हॉरिजॉन्टल रिएक्शन। सो इफ समवन आस्क यू टू फाइंड द मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रिएक्शन, तो आपको पता होना चाहिए कि उस लोड को आपने ग्राउंड पर रखना है या फिर उसके हिंजिस पर रखना है टू गेट द मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रिएक्शन इन द थ्री हिंज आर्क। तो एक ये क्वेश्चन भी बनता है। अब बात करते हैं हम थ्री हिंज आर्क से सर्कुलर शेप में या सेमी सर्कुलर शेप में जो क्वेश्चन हमें देखने को मिलते हैं। तो सेमी सर्कुलर शेप में यदि बात करें, इफ दिस इज योर सेमी सर्कुलर शेप एंड दिस इज रेडियस आर, इफ दिस इज रेडियस आर एंड द हाइट इज ऑल्सो आर बिकॉज इट इज अ सर्कुलर शेप, दिस इज ऑल्सो आर। नाउ इफ दिस इज सब्जेक्टेड टू यूडीएल, इफ दिस इज सब्जेक्टेड टू यूडीएल, फर्स्ट थिंग इस केस में आपका मूवमेंट या फिर शेयर आपको स्पैन में जीरो नहीं मिलेगा, जो कि आपको पैराबोलिक शेप में मिलता है वो इस शेप में नहीं मिलेगा। पहला पॉइंट जो याद रखना है, जो मिस्टेक बहुत सारे लोग करते हैं, और बाकी आप इसको सिंपली सॉल्व कर सकते हैं बाय इक्वेशन ऑफ एफ वर्टिकल इक्वल्स टू जीरो एंड एफ हॉरिजॉन्टल इक्वल्स टू जीरो और मेकिंग मूवमेंट एट दिस पॉइंट इक्वल्स टू जीरो, मूवमेंट एट दिस पॉइंट इक्वल्स टू जीरो फ्रॉम बोथ एंड। तो आपको इसको स्टेटिकली डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर नहीं है क्योंकि, तो आप इजिली सॉल्व कर पाओगे। दिस इज योर स्टेटिकली डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर, थ्री इंच आर का आपका डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर होता है, तो आप इसको डायरेक्टली सोल्व कर पाओगे। सिमिलरली आप यदि पॉइंट लोड एक्ट कर रहे हैं इसके ऊपर, तब भी आप इजिली सोल्व कर पाओगे आपकी हॉरिजॉन्टल रिएक्शन एंड एज वेल एज आपकी वर्टिकल रिएक्शन, या फिर आपको मूवमेंट कैलकुलेट करना है किसी डिस्टेंस के ऊपर तो भी कर पाओगे। तो आप उस केस में जब मूवमेंट कैलकुलेट करना हो तो आप यहाँ पर एज्यूम कर सकते हैं थीटा एंगल, तो उसके हेल्प से आप ये डिस्टेंस आप निकाल सकते हो। क्या आएगा ये डिस्टेंस, ये आएगा आपका r cos theta और ये आएगा r sin theta। तो आप मूवमेंट भी कैलकुलेट कर पाओगे आपको यदि क्वेश्चन में थीटा गिवन है, और जो कि आपको यदि पूछेगा तो थीटा आपको गिवन रहेगा। तो एक ये क्वेश्चन बनता है। अब बात करते हैं हम अपने इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन थ्री हिंज आर्क, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन थ्री इंच आर्क। इससे जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, काफी क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो जो टेम्परेचर का इफेक्ट है थ्री इंच आर्क के ऊपर, वी नो डेट थ्री इंच आर्क इज अ डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर है, लेकिन आप किसी स्ट्रक्चर की डिटर्मिनेसी, मतलब किसी स्ट्रक्चर को यदि आप डिटर्मिनेट बोल दो और इनडिटर्मिनेट हो, तो उसके अंदर दोनों ही केस में इंटरनल स्ट्रेस डेवलप हो सकते हैं ड्यू टू टेम्परेचर चेंज। इससे मैटर नहीं करता कि डिटर्मिनेट है तो टेम्परेचर चेंज से इंटरनल स्ट्रेसेस डेवलप होंगे या नहीं होंगे, एक्चुअली दोनों ही केस में इंटरनल स्ट्रेस डेवलप हो सकते हैं। स्ट्रेस डेवलप क्यों हो सकते हैं, क्योंकि बोथ डिटर्मिनेट एंड इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर कैन शो रिस्ट्रेंट शो कर सकते हैं एंड विदाउट डिपेंडिंग अपॉन देयर लोडिंग, या फिर विदाउट डिपेंडिंग अपॉन देयर स्पोर्ट कंडीशन। यदि टेम्परेचर की इफेक्ट की बात करें यहाँ पे, तो ये जो आपकी शेप थी इनिशियली, यदि आप टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो इसकी एक्चुअल शेप अब कुछ ऐसी होगी। एक्चुअल शेप बाद में ड्यू टू इंक्रीज इन टेम्परेचर
इंक्रीज कर जाएगी इफ इनिशियली देर इज नो लोड एक्टिंग ऑन दिस थ्री इंच आर्क, इस थ्री इंच आर्क के ऊपर कोई लोड एक्ट नहीं कर रहा था और आपने टेम्परेचर चेंज किया है, तो इवन इफ यू चेंज द टेम्परेचर देर विल बी नो चेंज इन इट्स हॉरिजॉन्टल रिएक्शन और वर्टिकल रिएक्शन। इसकी जो ये हॉरिजॉन्टल रिएक्शन है या फिर ये रिएक्शन है कोई इफेक्ट नहीं आएगा इफ इनिशियली इट इज अनलोडेड, ये जो आपकी आर्क है अनलोडेड है। इफ दिस आर्क इज लोडेड इन द लेटर स्टेज से इफ दिस इज लोडेड नाउ से यूडीएल इज एक्टिंग ऑन द हाफ ऑफ स्पैन, तो अब इस केस में इफ यू चेंज द टेम्परेचर देन देर इज अ डिक्रीज इन हॉरिजॉन्टल रिएक्शन, यू विल फाइंड डिक्रीज इन हॉरिजॉन्टल रिएक्शन, डिक्रीज इन हॉरिजॉन्टल रिएक्शन। और हाउ मच इज दिस डिक्रीज, दिस डिक्रीज इज गिवन बाई फर्स्ट वी हैव टू वट इज दिस डिस्टेंस, वट इज दिस डिस्टेंस बाई विच दिस लेंथ इंक्रीजेज, इफ दिस इज अवर एल लेंथ एंड इफ दिस इज अवर स्मॉल एच हाइट, स्मॉल एच हाइट एंड हेयर वी हैव द कैपिटल एच रिएक्शन, सो दिस डेल्टा एच इज गिवन एज, दिस डेल्टा एच इज गिवन एज 4h square plus l square divided by 4h alpha delta t, alpha delta t। तो ये आपकी हाइट जो है इस अमाउंट से इंक्रीज कर जाएगी ड्यू टू इंक्रीज इन टेम्परेचर। नाउ जो डिक्रीज है आपका h वैल्यू में डिक्रीज जो आएगा वो आएगा आपका डेल्टा डेल्टा h, यदि मैं बोलूँ स्मॉल डिक्रीज इन योर h वैल्यू then it will be delta H divided by H into H, delta H divided by H into H। तो ये आपका decrease है क्योंकि तो आपको negative sign मिलेगा, तो जो net reaction आएगी आपके पास net reaction आएगी वो आएगी H minus delta H या फिर H plus delta H क्योंकि हमने negative वहाँ पर consider कर लिया है, तो ये आपकी net reactions मिलेगी in case of 3 inch arc। थ्री इंच आर्क में इन कंक्लूजन आपको याद रखना है ड्यू टू चेंज इन टेम्परेचर एंड इफ द बीम इज लोडेड हॉरिजॉन्टल रिएक्शन विल गोइंग टू बी डिक्रीज, ये आपको हर टाइम याद रखना है। अब बात करते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की टू हिंज आर्क की और क्वेश्चन देखते हैं व्हाट आर द वेरियस क्वेश्चन दैट इज बीइंग आस्क्ड फ्रॉम दिस पार्ट। हम इसी मैनर में प्रोसीड करेंगे जैसे अभी किया है। टू हिंज आर्क में हम सबसे पहले देखेंगे पैराबोलिक शेप, टू हिंज आर्क वी विल सी फर्स्ट अवर पैराबोलिक शेप। नाउ इन केस ऑफ पैराबोलिक शेप वी नो दिस इज अवर टू हिंज आर्क, दिस इज अवर टू हिंज आर्क बिकॉज इसमें हमें दो हिंज देखने को मिलते हैं, ग्राउंड के ऊपर हमें या फिर किसी और पॉइंट के ऊपर हिंज नहीं मिलता है। तो इस केस में यदि हम इसकी डिग्री ऑफ स्टैटिक इनडिटरमिनेसी निकाल लें तो वो आपकी वन आएगी, डिग्री ऑफ स्टैटिक इनडिटरमिनेसी वन आएगी क्योंकि दीज आर दी फोर रिएक्शंस, दीज आर अवर फोर रिएक्शन एंड वी हैव ओनली थ्री इक्विलिब्रियम इक्वेशंस, दैट्स व्हाई वी हैव वन डिग्री ऑफ स्टैटिक इनडिटरमिनेसी हियर। इफ वी ट्राई टू फाइंड आउट वट इज द हॉरिजॉन्टल रिएक्शन, वो कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, इफ दिस इज पॉइंट ए दिस इज पॉइंट बी एंड दिस डिस्टेंस इज एल एंड दिस हाइट इज स्मॉल एच, दिस हाइट इज स्मॉल एच। नाउ दिस हॉरिजॉन्टल रिएक्शन कैन बी कैलकुलेटेड बाई पुटिंग डेल यू बाई डेल एच इक्वल्स टू जीरो। ये क्या है आपकी कास्टिग्लियानो थ्योरम, कास्टिग्लियानो सेकेंड थ्योरम, ये पूछ लिया जाता है। यही है आपकी मेथड ऑफ लिस्ट वर्क, मेथड ऑफ लिस्ट वर्क जिसके हेल्प से आप इस एच की वैल्यू आप कैलकुलेट कर सकते हो, इस एच की वैल्यू आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो जब आप कैलकुलेट करोगे तो आपको एच की वैल्यू एक्चुअली ये मिलेगी एम वाई डी एस डिवाइड बाई वाई स्क्वेयर डी एस, ये आपका फॉर्मूला होता है टू कैलकुलेट द एच वैल्यू। तो ये कैसे आता है, ये आप इजिली कैलकुलेट कर सकते हैं, आपको पता है यू क्या होता है आपका एम स्क्वेयर एल बाई टू ई आई, एम स्क्वेयर एल बाई टू ई आई वेयर एम क्या होगा मूवमेंट ड्यू टू बीम माइनस एच टाइम्स वाई, एच टाइम्स वाई
इफ दिस डिस्टेंस इज वाई एंड दिस इज हॉरिजॉन्टल रिएक्शन, आप इसको ये लिख सकते हो, और इसको जब इसके अंदर इंसर्ट करोगे तो आपको ये जो फॉर्मूला हमने लिखा है ये आपको मिल जाएगा, ये आपको मिल जाएगा। जनरली पेपर में क्या होगा, ये फॉर्मूले से आपको क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में तो नहीं पूछेंगे, क्योंकि ये यदि आप करने जाओगे सॉल्यूशन इसका तो आपको टाइम कंज्यूमिंग होगा, तो ऑब्जेक्टिव में इसके पूछने के चांसेस कम है, जबकि कन्वेंशनल में ये इसके क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। तो अभी हम ऑब्जेक्टिव के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो वो क्वेश्चन हम नहीं देखेंगे जिसमें इसका यूज होगा, हम डायरेक्टली कुछ रिजल्ट को याद रखेंगे। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास, अब हमारे पास जैसे टू हिंज आर्क है, टू हिंज पैराबोलिक आर्क सब्जेक्टेड टू यू डी एल, सब्जेक्टेड टू यू डी एल इफ दिस डिस्टेंस इज एल एंड दिस हाइट इज एच, तो आपको बताना है वट इज द वैल्यू ऑफ हॉरिजॉन्टल रिएक्शन एंड वट इज दिस रिएक्शन वर्टिकल रिएक्शन। तो यहाँ पर भी आपको जो हॉरिजॉन्टल रिएक्शन मिलेगी वो मिलेगी डब्ल्यू एल स्क्वेयर बाई एट एच, डब्ल्यू एल स्क्वेयर बाई एट एच, ये याद रखना है। हमने थ्री जार्स में भी यही फॉर्मूला देखा था और यहाँ भी सेम फॉर्मूला है, तो ये आपको डायरेक्टली याद रखना है। और आपको एक चीज और याद रखनी है, इस केस में भी आपको बेंडिंग मूवमेंट और शीयर इन द आर्क आपको जीरो मिलेगा, यहाँ पर बेंडिंग मूवमेंट एंड द शीयर इन द आर्क आपको जीरो मिलेगा दोनों वैल्यू, जैसे हमने थ्री इंच आर्क में भी देखा था। अब द सेम बीम इज सब्जेक्टेड टू पॉइंट लोड, नाउ यदि अब ये पॉइंट लोड आपका एक्ट कर रहा है से डब्ल्यू, से डब्ल्यू दिस हाइट इज एच, दिस हाइट इज एच, तो जो आपको हॉरिजॉन्टल रिएक्शन मिलेगी अब उसका फॉर्मूला है 25/128 डब्ल्यू एल डिवाइड बाई एच, ये फॉर्मूला आपको डायरेक्टली याद रखना है। एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, दे ही विल गिव यू द वैल्यू ऑफ डब्ल्यू एंड यू हैव टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ एच गिवन दिस इज योर लेंथ एल एंड द हाइट एच ऑफ द आर्क, और एच को राइज भी बोलते हैं, दिस डिस्टेंस इज कॉल्ड एज राइज ऑफ द आर्क, तो आपको हॉरिजॉन्टल रिएक्शन का ये फॉर्मूला डायरेक्टली याद रखना है। अब बात करते हैं यदि सर्कुलर आर्क की, इफ वी हैव दिस सर्कुलर आर्क, टू हिंज सर्कुलर आर्क Having radius r, having radius r and rise also will be r. If this is subjected to UDL, subjected to UDL, then this horizontal reaction you have to remember. Iski value aapko milegi 4/3 WR divided by pi, WR divided by pi. Yadi yahan par ab is two hinge arc mein aapko yadi point load milta hai, assume kare ki koi point load act kar raha hai. If this distance is again r, this distance is again r, तो आपको यदि horizontal reaction निकालनी है उसका formula होगा if this is an angle, this is an angle theta, तो आपको horizontal reaction मिलेगा w by pi sin square alpha, w by pi sin square alpha या theta, यदि ये alpha बोल लेते हैं, w by pi sin square alpha, तो ये एक क्वेश्चन आपको मिल सकता है इस केस में, W by pi sin square अल्फा, यदि ये अल्फा की वैल्यू 90 डिग्री हो, मतलब क्या हुआ, मतलब हुआ ये लोड यहां से शिफ्ट होके इसके हेड पे आ जाए, क्राउन पर आ जाए, तो उस केस में एच की आपको मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी जो कि इक्वल होगी W by pi के, W by pi के, तो ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है फॉर्मूला, ये फॉर्मूला भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। अब नेक्स्ट चीज के बारे में बात करते हैं, तो ये तो आपने कुछ फॉर्मूले देखे जो आपको डायरेक्टली याद करने हैं फ्रॉम टू हिंज आर्क, फ्रॉम टू हिंज आर्क। अब व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर इन केस ऑफ टू हिंज आर्क, अब हम वो भी कवर करेंगे, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन टू हिंज आर्क। यदि इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर की बात करें, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर की बात करें हम, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर,
इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, यदि आपके पास टू हिंज आर्क है, इनिशियली कोई लोड एक्ट नहीं कर रहा है आपकी आर्क के ऊपर, ये आपकी टू हिंज आर्क, इसके ऊपर कोई भी लोड एक्ट नहीं कर रहा है इनिशियली, तो आप इवन टेम्परेचर इंक्रीज भी कर देते हो तो देर विल बी नो इफेक्ट ऑन दी हॉरिजॉन्टल रिएक्शन। क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन दिस हॉरिजॉन्टल रिएक्शन, इस हॉरिजॉन्टल रिएक्शन पे इफेक्ट क्या होगा। बट इफ इट इज अ लोडेड स्ट्रक्चर, यदि ये आपको लोड कर दिया गया है, मान लिया ये यूडीएल एक्ट कर रहा है, तो इस केस में यदि आप इसको एक बार के लिए एज्यूम करो कि ये डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर था, हमें पता है इसकी डिग्री ऑफ स्टेट की डिटर्मिनेसी यहाँ पर 1 है, यदि ये डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर होगा, यदि ये डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर होगा तो पॉसिबिलिटी है क्या होगा, ये स्लाइड कर जाएगा, इवन इफ दिस लेंथ इज एल, पॉसिबिलिटी क्या होगी कि ये ड्यू टू टेम्परेचर चेंज स्लाइड कर जाएगा बाय दिस डिस्टेंस, बाय दिस डिस्टेंस विच इज इक्वल टू एल अल्फा डेल्टा टी, एल अल्फा डेल्टा टी। तो यदि वो स्लाइड कर गया है तो उसमें कोई आपको स्ट्रेसेस नहीं देखने को मिलेंगे या फिर इस रिएक्शन पे कोई इफेक्ट नहीं आएगा। बट एज वी हैव अ हिंज कंडीशन, इट कैन नॉट स्लाइड हेयर, दिस स्लाइड मूवमेंट कैन नॉट अकर फॉर द सॉल्यूशन। व्हाट वी डू इज वी नाउ पुट डेल यू बाय डेल आर माइनस एल अल्फा डेल्टा टी इक्वल्स टू जीरो, एल अल्फा डेल्टा टी इक्वल्स टू जीरो, और यहां से आप हॉरिजॉन्टल रिएक्शन की वैल्यू निकाल सकते हैं। जब आप यहां से हॉरिजॉन्टल रिएक्शन की वैल्यू निकालोगे एज्यूमिंग दिस कंडीशन, तो आपको पता चलेगा यू विल गेट द इंक्रीज्ड हॉरिजॉन्टल रिएक्शन ड्यू टू टेम्परेचर चेंज, आपको इंक्रीज हॉरिजॉन्टल रिएक्शन मिलेगा, इंक्रीज वैल्यू ऑफ एच। हमने देखा था थ्री हिंज आर्क में एच की वैल्यू डिक्रीज होती है, दैट इज हॉरिजॉन्टल वैल्यू डिक्रीज होती है, बट इस केस में आपको क्या देखने को मिल रहा है, इंक्रीज होती है एच की वैल्यू इन केस ऑफ टू हिंज आर्क। ये मेन डिस्टिंक्शन है और आपको ये याद रखनी है। तो ये एक क्वेश्चन है जो डायरेक्टली पूछा गया है यहाँ से। फिर कुछ फॉर्मूले हैं डायरेक्टली याद रखो, जैसे ये आपको थ्री हिंज आर्क गिवन है, दिस इज योर थ्री हिंज आर्क एंड दिस डिस्टेंस इज एल वन एंड दिस डिस्टेंस इज योर एल टू एंड दिस इज हाइट एच वन एंड दिस इज हाइट एच टू। तो एक ये फॉर्मूला है एल वन बाई एल टू विल बी इक्वल टू रूट टाइम्स एच वन डिवाइड बाई रूट टाइम्स एच वन प्लस एच टू, रूट टाइम्स डिवाइड बाई एच वन प्लस एच टू, डेट इज दिस कम्प्लीट लेंथ, दिस कम्प्लीट लेंथ। तो ये फॉर्मूला है जो याद डायरेक्टली आपको याद रखना है। अब जो एक फॉर्मूला और बताता हूँ मैं, वो आपको डायरेक्टली पेपर में आप इम्प्लीमेंट कर सकते हो, डायरेक्टली पेपर में इम्प्लीमेंट कर सकते हो, क्योंकि आपको चाहते हो कि आपका टाइम क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का कम से कम हो। तो उस केस में यदि आपको एक पैराबोलिक आर्क गिवन है, ये पैराबोलिक आर्क गिवन है और ये अपने लेफ्ट स्पैन के ऊपर डेट इज अलोंग द राइज आपको यूडीएल एक्ट कर रहा है ऑफ मैग्नीट्यूड डब्ल्यू, ऑफ मैग्नीट्यूड डब्ल्यू, ये हाइट आपकी एच है और ये लेंथ आपकी एल है। दे विल आस्क यू टू फाइंड द हॉरिजॉन्टल रिएक्शन एट पॉइंट ए एंड एट पॉइंट बी, if this hinge is point A ours and this hinge is point B, then horizontal reaction, that is HA, this value HA can be given as directly equals to 3 by 4th of the total load that is acting along its rise. Matlab kya hoga? Its value will be equals to 3 by 4 of W times R, and HB value ऑटोमेटिकली कम्स एज डब्ल्यू आर बाई फोर। तो ये क्वेश्चन डायरेक्टली आप सोल्व कर सकते हो, यदि ये थ्री हिंज आर्क है, दिस इज अवर थ्री हिंज आर्क। बेसिकली ये बताने का पर्पज ये है, जब यदि आप पेपर में सोल्व करो तो यदि आप इक्वेशन ऑफ इक्विलिब्रियम से सोल्व करोगे, मतलब मूवमेंट जीरो लेके सोल्व करोगे, तो आपको टाइम कंज्यूम होगा, आप डायरेक्टली ये फॉर्मूला यूज करो, आपको हॉरिजॉन्टल रिएक्शन की वैल्यू मिल जाएगी। तो ये एक शॉर्ट ट्रिक है, शॉर्टकट है, शॉर्टकट है ये जो आप यूज कर सकते हो। तो ये था हमारा थ्री टू हिंज आर्क से इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर चेंज भी देख लिया। जो टेम्परेचर का इफेक्ट है उसके कारण जो मेंबर जो होते हैं आर्क के, टू हिंज आर्क के मेंबर, वो शॉर्टन्स हो जाते हैं, मतलब उनकी लेंथ की डिक्रीज हो जाती है, क्योंकि उनको स्पेस नहीं मिलता एक्सपेंड होने का,
तो वह रिब शॉर्टनिंग जो होती है, रिब शॉर्टनिंग जिसे बोलते हैं, वो हमें टू हिंज आर के केस में देखने को मिलती है। टू हिंज आर के केस में देखने को मिलती है। थ्री हिंज आर में क्या होता है, आपकी जो बीच में क्राउन के ऊपर है वो हाइट इंक्रीज हो जाती है, तो आप पे आपको वहां पे रिब शॉर्टनिंग देखने को नहीं मिलती। तो एक पॉइंट भी याद रखना जो पूछा गया है प्रीवियस ईयर में। तो टू हिंज आर से ये कुछ पॉइंट्स थे। अब हम बात करेंगे अपने केबल से। केबल से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, केबल हमें पता है टेंशन मेंबर है। जैसे आर्क एक कंप्रेसिव मेंबर है, केबल एक टेंशन मेंबर है। उससे पहले एक पॉइंट और देख लेते हैं जिसे बोलते हैं हम लीनियर आर्क। लीनियर आर्क या फिर थ्योरेटिकल आर्क, थ्योरेटिकल आर्क भी सही बोलते हैं। थ्योरेटिकल आर्क बेसिकली आपको एज्यूम करते हैं ये कोई आर्क गिवन है, ये आपको आर्क गिवन है। इफ वी कंसिडर दिस आर्क एज अ स्मॉल मेंबर ऑफ ट्रसेस, मान लेते हैं कि ये एक ट्रस है, फिर ये एक ट्रस मेंबर है, फिर ये एक ट्रस मेंबर है, फिर ये एक ट्रस मेंबर है, फिर ये, तो आपको ऐसे करके काफी ट्रस मेंबर मिल जाएंगे। और ट्रस मेंबर क्या होते हैं, विच कैरी लोड इन द एक्सियल लोड्स, जो आपके एक्सियली लोड्स को कैरी करे वो ट्रस मेंबर होते हैं। तो क्योंकि ये एक्सियल लोड कैरिंग मेंबर्स बनेंगे ट्रस मेंबर्स, तो ये जो सिस्टम है ये सारा क्या होगा, कंप्रेशन में होगा। और लोड कहाँ एक्ट करेगा, वेयर दिस टू कंप्रेशन मेंबर ज्वाइंस या फिर वेयर दिस टू ट्रसेस ज्वाइन। तो आपको जो शेप मिलेगी इसके ऊपर वो कुछ ऐसी शेप मिलेगी। यदि मैं ऐसे ट्रस मेंबर दिखाता हूँ आपको, तो ये आपको कुछ शेप मिलेगी। इफ दिस इज लेंथ एल इन बोथ केसेस एंड दिस इज हाइट एच, तो ये जो शेप मिली है आपको, इसी को बोलते हैं फनिकुलर पॉलीगन। इसी को क्या बोलते हैं, फनिकुलर पॉलीगन। फनिकुलर पॉलीगन ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है थ्योरेटिकल आर्क से रिलेटेड। थ्योरेटिकल आर्क में आपको याद रखना है इट इज अ प्योर कंप्रेसिव मेंबर, इट इज अ कंप्रेसिव मेंबर ओनली, वेयर बोथ कंप्रेसिव मेंबर। इस केस में आपको शियर की भी वैल्यू जीरो मिलेगी, शेयर की वैल्यू भी जीरो मिलेगी और बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू जीरो मिलेगी, क्योंकि एक ट्रस मेंबर की तरह बिहेव करेगा ये। तो आपको इसमें थ्रू आउट शेयर भी जीरो मिलेगा और बेंडिंग मोमेंट भी जीरो मिलेगा। तो ये हमारे पास फनिकुलर पॉलीगन है। अब इसी से रिलेटेड हमारे पास एक एडी थ्योरम है। एडी थ्योरम क्या कहती है, इफ वी सुपर इम्पोज द एक्चुअल कर्व, दिस इज अवर एक्चुअल कर्व, ये हमारे पास क्या है एक्चुअल कर्व है, और दिस इज हमारे पास ये, और ये हमारे पास थ्योरेटिकल कर्व है। ये क्या हमारे पास थ्योरेटिकल कर्व या फिर लीनियर कर्व, लीनियर कर्व। यदि इन दोनों को सुपर इम्पोज करते हैं तो आपको क्या देखने को मिलेगा, कुछ ये डायग्राम मिलेगा, आपको ये डायग्राम देखने को मिलेगा। आपको कुछ ये डायग्राम देखने को मिलेगा। तो ये जो डिस्टेंस देख रहे हो आप बिटवीन द लिनियर आर्क, ये जो डिस्टेंस है आपके पास बिटवीन द लिनियर आर्क एंड द लिनियर आर्क एंड द एक्चुअल कर्व, ये हमारी क्या है, लिनियर आर्क एंड दिस इज अवर एक्चुअल कर्व, दिस इज अवर एक्चुअल कर्व। तो एडी थ्योरम जो है वो कहती है कि जो मूवमेंट है आपका, मोमेंट है वो इस डिस्टेंस के प्रोपोर्शनल होगा। मोमेंट इन अ दिस आर्क मेंबर विल बी प्रोपोर्शनल टू द डिस्टेंस, दिस डिस्टेंस विच डिस्टेंस बिटवीन द डिस्टेंस बिटवीन द लिनियर एंड द एक्चुअल कर्व। तो ये उनकी स्टेटमेंट है, ये उनकी स्टेटमेंट है, तो जो आपसे डायरेक्टली पूछी जाती है, इसी को बोलते हैं एडी थ्योरम। क्या बोलते हैं, एडी थ्योरम। तो ये भी क्वेश्चन काफी पूछा गया है। फिर कुछ क्वेश्चन जो और भी पूछे जाते हैं यहीं से ही, वो पूछे जाते हैं आईएलडी से, आईएलडी ऑफ टू हिंज आर्क और थ्री हिंज आर्क से। वो मुश्किल से आपको 5 साल में एक बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यदि आपको समझना है तो, या फिर क्वेश्चन जानने हैं उसके, तो मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताओ, वरना वो इतना इम्पोर्टेंट है नहीं, क्योंकि आईएलडी से क्वेश्चन आपको सेपरेटली
रोलिंग लोड से काफी मिल जाते हैं एज कंपेयर टू 2000 कैंटा 3000। तो ये हमने पॉइंट देख लिया इधर। अब बात करते हैं हम अपने केबल्स की। केबल्स में जो मैं बता रहा था आपको, इट इज अ टेंशन मेंबर्स होते हैं केबल। तो वहां पे जो आपसे पूछा जाता है, टेंशन पूछी जाती है केबल के अंदर, यू हैव टू टेल द टेंशन इन द केबल। तो उस केस में यदि केबल्स के क्वेश्चंस देखें हम प्रीवियस ईयर, तो केबल्स के क्वेश्चन देखे हैं, इफ वी सी अवर नेक्स्ट टॉपिक दैट इज केबल्स। तो केबल्स मान लेते हैं कुछ आपकी, ये केबल है, यहाँ पे हिंज है। तो इस केबल में जो आपको टेंशन मिलेगी, केबल क्या है, टेंशन मेंबर है, तो यहाँ पर आपको टेंशन मिलेगी। तो आपको टेंशन जब मिलेगी तो यहाँ पर एक वर्टिकल रिएक्शन देखने को मिलेगा और एक हॉरिजॉन्टल रिएक्शन देखने को मिलेगा। इधर करेंगे तो हमारे पास आएगा, ये कैसे आएगा, दिस इज अवर टेंशन, दिस इज अवर टेंशन। नाउ इफ दिस केबल इज लोडेड अलोंग द हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन लाइक दिस एंड इट्स मैग्नीट्यूड इज W, इसका मैग्नीट्यूड W है, तो जो ये हॉरिजॉन्टल रिएक्शन देखने को मिलेगी उसकी वैल्यू आएगी आपके पास W L² / 8H, W L² / 8H, W L² / 8H। ये सेम फॉर्मूला है जो हमने आर्क में देखा था हॉरिजॉन्टल रिएक्शन का। तो कुछ डिफरेंस नहीं होता इसमें, मूवमेंट भी जीरो होती है, जो आपकी एट एवरी पॉइंट मूवमेंट आपको केबल में जीरो मिलेगी, क्योंकि एक टेंशन मेंबर है, इसमें मूवमेंट का कोई रोल नहीं होता, तो मूवमेंट जीरो मिलती है। तो हॉरिजॉन्टल रिएक्शन ये होती है और वर्टिकल रिएक्शन होती है आपकी W L / 2, वर्टिकल रिएक्शन होती है W L / 2। तो टेंशन की वैल्यू क्या होगी आपके पास, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ टेंशन हेयर, यदि टेंशन कैलकुलेट करोगे तो ये आएगी आपकी रूट टाइम्स ऑफ R² + H² रूट टाइम्स ऑफ R² + H² तो ये आपको टेंशन क्या मिलती है, मैक्सिमम टेंशन जो केबल में होगी वो ये होती है, और वो पॉइंट क्या है, वो एट स्पोर्ट आपको देखने को मिलेगा। तो ये होती है आपकी मैक्सिमम टेंशन वैल्यू। यदि कोई अब मिनिमम टेंशन की बात करें, मिनिमम टेंशन की बात करें, हमें पता है जो ये हॉरिजॉन्टल रिएक्शन है केबल में वो आपको हर एक पॉइंट पे देखने को मिलेगी। कंसिडर करो कि इसका कोई आप हाफ पार्ट ले लेते हो, मान लेते हैं इतना क्रॉस सेक्शन देखें, इतना क्रॉस सेक्शन देखें, तो आपको जो हॉरिजॉन्टल रिएक्शन मिलेगी यहाँ पे भी, उसकी वैल्यू W L² / 8H होगी, उसकी वैल्यू कितनी होगी, W L² / 8H। तो ये जो रिएक्शन है ये मिनिमम रिएक्शन भी है और एक कॉन्स्टेंट रिएक्शन भी है, जो आपको थ्रू आउट द सस्पेंशन ब्रिज या सस्पेंशन केबल के अलोंग आपको देखने को मिलती है। तो ये मिनिमम रिएक्शन है। तो क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, फाइंड द रेशियो ऑफ टी मैक्स बाई टी मिनिमम, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। जनरली आपको देखने को क्या मिलेगा, जो एच वैल्यू है, जो हॉरिजॉन्टल रिएक्शन है, ये सिग्निफिकेंट वैल्यू होती है एज कंपेयर टू दिस W L / 2। मतलब यदि आप इसको अप्रोक्सीमेट करोगे तो इसको आप W L² / 8H भी लिख सकते हो, मतलब क्या हुआ, इसको आप हॉरिजॉन्टल रिएक्शन के इक्वल भी लिख सकते हो अप्रोक्सीमेशन से, एग्जैक्ट नहीं बोल रहे हैं, अप्रोक्सीमेट कर सकते हो आप इसकी वैल्यू W L² / 8H से, क्योंकि ये आपका, जैसे आप समझ लीजिए एक है पॉइंट 100, जैसे ये है आपकी वैल्यू हॉरिजॉन्टल रिएक्शन की 100, और रिएक्शन जो आर है आपका वो है 5, तो इतना डिफरेंस होता है। तो जब आप सॉल्व करोगे तो आपको इसके इक्वल आप इक्वेट कर सकते हो। यदि टी मैक्स बाय टी मिनिमम सोचो तो आपको इसकी वैल्यू भी ऑलमोस्ट इक्वल्स टू 1 के इक्वल मिलेगी, क्योंकि हमने देखा अभी मैक्सिमम क्या है ये है और मिनिमम भी क्या है ये है, तो ऑलमोस्ट 1 के इक्वल इसकी वैल्यू आपको मिलेगी इन केस ऑफ अवर केबल्स। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो केबल से डायरेक्टली पूछे गए हैं। अब एक जो क्वेश्चन है जो मुझे अच्छा क्वेश्चन लगा, प्रीवियस ईयर में उन्होंने क्या किया, ये आपको केबल दी, दे हैव गिवन यू द केबल, इफ दिस इज योर स्टील केबल, स्टील केबल जिसमें उन्होंने परमिसिबल स्ट्रेस दिया स्टील का, स्टील का एक बार मैं क्वेश्चन चेक कर लेता हूं, जो स्टील केबल दी है आपको, हाँ स्टील केबल में आपको परमिसिबल स्ट्रेस गिवन है, परमिसिबल
Permissible stress in steel is given to you, which is equals to 150 MPa. 150 MPa और density of steel given है आपको 78,000 न्यूटन पर मीटर क्यूब, न्यूटन पर मीटर क्यूब, और आपको ये गिवन है लेंथ L, और आपको बोल दिया गया है जो बीच में जो ये जो सैग देखने को मिल रहा है आपको, दिस सैग इज इक्वल टू L बाई 10, दिस सैग इज इक्वल टू L बाई 10. यू हैव टू टेल द वैल्यू ऑफ स्पैन ऑफ दिस पर्टिकुलर केबल. आपको इसकी केबल की स्पैन निकालनी है, तो कैसे निकालोगे, यही सब यूज करके निकाल लेंगे. आपने इससे आप क्या करो, जैसे हमें पता है टेंशन क्या होती है, डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई 8H, डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई 8H. तो यहाँ से W की वैल्यू यदि आप निकाल पाओगे, H हमें पता है इन टर्म्स ऑफ L, वी कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ W बाई डेंसिटी इंटू एरिया. डेंसिटी इंटू एरिया विल गिव अस न्यूटन पर मीटर, दैट इज अवर लाइव लोड और UDL की फॉर्म में आपको मिल जाएगा यहाँ से. तो ये आपको W की वैल्यू यहाँ से मिलेगी. सिमिलरली आपको क्योंकि स्ट्रेस गिवन है, परमिसिबल स्ट्रेस, ये क्या आपके पास परमिसिबल स्ट्रेस, तो यहाँ से आप फोर्स कैलकुलेट कर लीजिए, जो कि हमारे पास ये टेंशन भी है, विच इज इक्वल टू टेंशन, विच विल बी इक्वल टू स्ट्रेस टाइम्स एरिया, स्ट्रेस टाइम्स एरिया. तो आपका जो ये एरिया है, क्योंकि आपका राइट हैंड साइड मिलेगा और ये एरिया है लेफ्ट हैंड साइड मिलेगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो वहां से आपको इसकी लेंथ आपको डायरेक्टली मिल जाएगी. ये जो लेंथ है आपको यहाँ से सोल्व करके मिल जाएगी. एक क्वेश्चन ये पूछा गया था. एक क्वेश्चन जो और है, जो और क्वेश्चन है, आपको एक ऐसा केबल गिवन है, केबल गिवन है जिसकी लेंथ है 240 मीटर, 240 मीटर, और कुछ लोड्स एक्ट कर रहे हैं, कुछ लोड्स एक्ट कर रहे हैं, कुछ लोड एक्ट कर रहे हैं अलोंग दिस लेंथ, से W1, W2, W3 एंड W4. यू हैव टू टेल अंडर विच लोड यू विल फाइंड मैक्सिमम सैगिंग. Find the load where you will have, under which you have maximum sagging, under which maximum sagging is found in the cable. Maximum sagging जो मिलेगी आपको केबल के अंदर देखने को मिलेगी. उस केस में आपने करना क्या है, आपको डायरेक्टली सॉल्यूशन बता रहा हूँ मैं यहाँ पे, आपने हॉरिजॉन्टल ये वर्टिकल रिएक्शन निकालनी है. इस केबल को आपको बीम की तरह ट्रीट करना है. जब आप इसको बीम की तरह ट्रीट करोगे, तो आप हर एक लोड के नीचे ट्राई टू फाइंड आउट द बेंडिंग मोमेंट एंड द सैगिंग बेंडिंग मोमेंट. इन द केस वेयर द सैगिंग बेंडिंग मोमेंट इज मैक्सिमम, जहां पर आपको सैगिंग बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी, वहीं पर आपको मैक्सिमम सैग देखने को मिलेगा इन द केबल. तो ये पॉइंट डायरेक्टली याद रखो, एक प्रीवियस ईयर में पूछा गया. ये क्वेश्चन जो और भी काफी बार पूछा गया है, यदि ये क्वेश्चन और मैं बता दूं आपको, वो कुछ ये है जो प्रीवियस ईयर गेट में पूछा गया है. आपको ऐसे ऐसे कुछ अरेंजमेंट गिवन है, आपको कुछ ऐसे अरेंजमेंट गिवन है, एक बीम हमारे पास जिसका कुछ लोड आपको गिवन रहेगा. आपको इस केस में टेंशन बतानी होगी केबल्स के अंदर. जैसे ये हमारे पास केबल है ए बी सी डी E and F, they will ask you to find tension in AB. इस arrangement से आपको tension निकालनी होगी. ये कुछ distance दे दिया होगा, ये दे दिया होगा आपको, ये सब distance आपको given रहेंगे. By using the equilibrium equation, आप इसकी tension निकाल सकते हो. आपको पता है moment जो होता है cable में zero होता है, तो उस point को भी use करना और tension निकालना इस question की. So these are the some of the questions that is being asked from the arcs and cable. I hope you understand this lecture. Hoping to meet you in our next class. Thank you.